नमस्कार आपण पाहतात खानदेश दर्पण चोवीस बाय सात राष्ट्रवादी काँग्रेस कडून सावदा येथे जोरदार प्रचार सभा उमेदवारांना विजयी करण्याचे आवाहन आगामी निवडणुकीच्या पार्श्वभूमीवर राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाने सावदा येथील शनि मंदिर परिसरात एका जाहीर प्रचार सभेचे आयोजन केले होते यावेळी पक्षाचे मोठे नेते उपस्थित होते ज्यांनी मतदारांना राष्ट्रवादी काँग्रेसच्या उमेदवारांना विजयी करण्याचे भावनिक आवाहन केले या आमदार सना मलिक युवक राष्ट्रवादी काँग्रेसचे प्रदेशाध्यक्ष सूरज चव्हाण पक्षाच्या प्रवक्त्या प्रतिभा शिंदे आणि माजी नगराध्यक्ष राजेश वानखेडे यांनी उपस्थित राहून मार्गदर्शन केले राजेश वानखेडे यांनी स्थानिक मुद्द्यांवर भर दिला आणि नागरिकांना आपल्या उमेदवारांच्या पाठीशी उभे राहण्याची विनंती केली या सभेत उपस्थित सर्व प्रमुख नेत्यांनी मतदारांना राष्ट्रवादी काँग्रेसच्या चिन्हावर मतदान करून आपल्या उमेदवारांना भरघोस मतांनी विजयी करण्याचे एकमुखी आवाहन केले सभेला कार्यकर्त्यांची आणि नागरिकांची मोठी उपस्थिती होती और जिनके पास गुंडा है वो खड़ी है संविधान हाथ में लेकर वो मेरी बहन सुभद्रा बड़गे जी जो नगराध्यक्ष के लिए खड़ी है मेरा भाई राजू आनखेड़े जी अरे सामने वाले जो खड़े नगर नगराध्यक्ष के लिए और हमारे विरोध में दो दो लोग हस्ती का बल लाकर अकेले राजू आनखड़े के साथ लड़ रहे हैं पर कुछ नहीं होगा सावधा की जनता उनको दिखा देगी कि, कि कौन है और कौन है इसलिए आप सब लोग सना दीदी ने सब बातें बताई है मैं सिर्फ एक मिनट में दो बातें बताना चाहती हूँ भाइयों ये मत भी हम महायुति में है पर विकास के लिए है हम धर्म की राजनीति करने के लिए नहीं है किन, मैं आपको एक याद दिलाना चाहूंगी कि आने वाले पांच दिन आपको बहुत जिम्मेदारी से काम करना है आप सभी लोग इधर आए हो मुझे सुन रहे हो हमारे लोगों के बीच में हमें बहुत दूर से लेते हुए आए आए हो, हो, चलते आपका आपका हुए भाषण देने नहीं आई थी या भाषण करने नहीं आई थी इधर मौजूद इधर हम जितने भी लोग बैठे हैं हम आपको एक जिम्मेदारी देते हुए जाते हैं ये जिम्मेदारी एक ही है जो आने वाले कुछ दिनों में अगर कोई फतवा निकालेगा तो फतवा को नहीं मतलब ऐलान जैसा नहीं सुनना है और उसको कान बंद करके आगे बढ़ना है वो फतवा पांच दिन के लिए आए हमें आने वाले पांच साल का सोचना है साथ ही साथ इधर जितने भी लोग मौजूद है आप सभी लोग घड़ी का बटन दबाएंगे उसमें को, मुझे कोई भी तरीके का क्वेश्चन मार्क नहीं है लेकिन आपके साथ आपके घर वालों का आपके आस पड़ोस का आपके रिश्तेदारों का और आपके जानने वालों का हर किसी के वोट की जिम्मेदारी आपको देते हुए जा रही हो अगर आप सभी लोगों ने ये जिम्मेदारी निभा ली एक तारीख तक प्रचार करना है दो तारीख को फोन लगा के बबुआ के आए कि नहीं आए वो पूछना भी है पूछेंगे ना अरे आवाज भी नहीं निकल रही है तो क्या दो तारीख को बटन दबाएंगे निकल निकले नहीं निकालो निकालिए आवाज तो निकालिए तो दो तारीख को कौन सा बटन दबाएंगे और फिर दबाएंगे दबाएंगे भी, भी। देखिए फतवा फतवे को जरा संभाल के रखना खाली जेब में रखना वो जेब में ही रख के मर जाए उधर तक उसका स्वाहा हो जाए उधर तक ही रहने देना उसके आगे पतवे को आगे नहीं मर्गे साठी एक पद आलं साहजिक आहे पंधरा वर्षापासून ती महिला या शहरामध्ये अशाच ताज्या बातम्यांसाठी पाहत रहा आंदे दर्पण चोवीस बाय सात आजच आपले चॅनल लाईक व सबस्क्राईब करा